you liked our videos, please share your valuable comments and don't forget to hit that subscribe button. Most of us have heard stories about Ramayana and a character called Jatayu in it. In the Epic Ramayana, when Jatayu sees Ravana abducting Sita, he tries to rescue Sita from Ravana. Jatayu fought valiantly with Ravana, but as he was very old, Ravana soon got the better of him. But have you ever seen that vulture-like looking bird? If no, then watch this video. जैकेट फाड़ दी अपनी सब, उसकी चक्कर सब खत्म। ये भीग गया था पूरा। अभी तो सूखा नहीं ना, कपड़े से पूछा हमने सब बहुत। होय होय। पूछ मत पकड़िए, पूछ मत पकड़िए, पूछ फट जाएगी। हाँ, पूछ से तो कम दूर। पकड़े हो। रुपट्टा बांधा, रुपट्टा फाड़ दिया नया। मैंने क्या काटे मारे हैं? हिंदुस्तान में खलबली हो जाता। और रस्सी खलबली हो जाएगी। ये रस्सी काट दी। हाँ, तो काट दो। कुछ हरा नहीं लो। परेशान है गीत से, गीत चला गया अमेरिका तो। अरे फोटो ले लिए ना, यही कर रहा है। काटने ले। तू मत पकड़ से। रुक जा। इधर घूम। सही है ऐसे रहने दो। मिला कहाँ है? हाँ, यहाँ मिला था। ये लैंड का ये बंदा नहीं ऊंचे पे। ये और से सुबह सब भीजा पड़ा था बहुत बुरी तरह। ये भीजा हुआ था, ये एकदम। ये करता भी से भीगे हैं वाले। ये अब भी गीले हैं इसके। यार सुबह से चाय पीने मुश्किल पड़ गया घर पे। पब्लिक की हटी नहीं है। जमात वहाँ क्या हो रही है? खोपड़ी छोटे से बच्चे की पैदा होती है ना, तो इतनी बड़ी खोपड़ी है नहीं।